फायर अलार्म, वाटर फ्लो डिटेक्टर, इसका काम है पानी का फ्लो किधर जा रहा है उसको डिटेक्ट करना। इसमें केबलिंग कैसे करते हैं उसके बारे में इस पेपर में बताया है। जो लोग नए हैं भाई इस पेपर में देख के समझ जाएं कितने कितने इंच का पाइप में लगता है, ये सब बताया है। इसका मैक्सिमम फ्लो रेटिंग इतना चाहिए। इसमें थिकनेस और कैसे लगता है किस दिशा में और उसके बारे में संकेत और बाकी होल के बारे में सब कुछ जानकारी और वायर कनेक्शन कैसे किया जाता है इसके बारे में भी थोड़ा कुछ बताया है।